डिश आउट करने लगी हूँ। ये देखिए, ये निकाले मैंने चावल। ये डिश आउट बता रही हूँ मैं आपको। गर्मा गर्म चावल निकल आए। ये देखें चावलों के साथ बहुत ही मज़े की बनती है। ये मसाले वाली कराची बिरयानी है, आप मिस ना करें बस। ये है, ये तो बड़ा पीस है। ये देखिए, तो इसी वाइट चावल। ये देखिए, ठीक है, मैं सर्व करके दिखाती हूँ। ये रहा, निकाल लिया।